अनिल जी आपके लिए एक बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। बड़े प्यार से लिखे हैं शायरी को जी। दिल लगता नहीं अब तुम्हारे बिना, अनिल जी कि दिल लगता नहीं अब तुम्हारे बिना, खामोश से रहने लगे हैं तुम्हारे बिना, कि खामोश से रहने लगे हैं तुम्हारे बिना, जल्दी लौट के आओ अब यही चाह है। अनिल जी कि जल्दी से लौट के आओ अब यही चाह है, वरना जी ना पाएंगे तुम्हारे बिना, जी ना पाएंगे तुम्हारे बिना। आई लव यू।